समय, यही समय है, सही समय है विचारों का मैदान। बोल दिखाओ अपनी भाषा में, सब है तैयार। राइट और रॉन्ग में क्या डिफरेंस है, दे दो अपना ज्ञान। Let everyone around you know what it's time for। यही समय है, सही समय है विचारों का मैदान। बोल दिखाओ अपनी भाषा में, सब है तैयार। राइट और रॉन्ग में क्या डिफरेंस है, दे दो अपना ज्ञान। Let everyone around you know what it's time for। सही समय है, सही समय है। I would like to introduce today's topic. This is India's time. Yahi samay hai, sahi samay hai. And I would request our participants to come on a stage. Team A, for the motion, Mr. Raj and Himanshu Jindal. Now I would like to request Team B, which is against the motion, to come on a stage. Dhirendra and Navjot. I would request Team A to start with the debate. Golden captivating words by the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Damodar Das Modi, is what I will be using today to put my points forward for the motion. Yahi samay hai, sahi samay hai, Bharat ka anmol samay. Pointing towards something resilient when he uses the word anmol, which means precious. Now, if I were a man to persuade someone of an average IQ like me, and unlike the quick-witted worthy opposition, my aim would be to highlight and make them understand the meaning hidden within the tapestry of these lines. Firmly pointing towards something when he says, Asankhya bhujaon ki shakti hai, har taraf desh bhakti hai. Pointing towards the population of those 1.4268 billion people, whom worthy opposition might coin as our weakness, as we are number one in the population, but I rather choose to present it as a tool to harness the true potential of the country, the youth of the nation. Because 65% of this population, I tell you, is under the age of 35, which is actually why we are excelling. And that is why I believe that yes, this is the time of nation. Because when I see Rishik Sunak on a global stride, Draupadi Murmu assisting the stride, that is when I believe that yes, this is the time of the nation. From the lunar sands toward the solar flare, we are now heading into Adityavan L1's gear. And that is when I believe that yes, this is the time. Ladies and gentlemen, when I look towards that corpus of 10,000 lakh rupees, which is allotted to that 144 tunnels, 31 airports, the domestic ones, 131 airports, yet again the international ones, and then 13 seaport available in the India, I glare with the glory that yes, this is the time of the nation. When I view towards that 10,000 crore corpus allotted to the startup and a swirling entrepreneurial wave in the country, where 14% of it is composed by the women of the nation, yes, I do believe that this is the time of the nation. Ladies and gentlemen, I would like to highlight that the golden boy of the nation, Neeraj Chopra, embarking on a journey to make javelin the golden sports of the India, and at the very same time, Khelo India appointing 5 lakhs as a stint for 8 years, sports coming in the mainstream, this is when I believe that yes, this is the time of the nation. Retili zami hai, saya bhi tapta hai yahan. Retili zami hai, saya bhi tapta hai yahan. यही समय है, सही समय है, जब एक आदिवासी राष्ट्रपति और एक चाय वाला प्रधानमंत्री बनता है यहाँ। आदरणीय अध्यक्ष महोदय, यही वो समय है जब भारत अपने स्वर्णिम युग में सब प्रवेश कर रहा है, तो यही वो समय है जब भारत पुनः अखंड भारत की यात्रा तय कर रहा है, यही वो समय है जब भारत अनंत अंतरिक्ष की सीमाओं को लांघ रहा है, तो यही वो समय है जब वो ओलंपिक्स में स्वर्णिम पदकों को फांद रहा है, यही वो समय है जब ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्र प्रमुख भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को बोस कहकर नवाजते हैं, तो यही वो समय है जब अमेरिका सहित सभी यूरोपियन देश आज यूक्रेन रशिया वॉर के मध्य भारत के मध्यस्थता चाहते हैं, और इतना ही नहीं, यही वो समय है जब भारत आज G20 की अध्यक्षता में अपने ध्येय वाक्य वसुधैव कुटुंबकम को चरितार्थ करता है,
महोदय, ये वो नया भारत है जब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना से करोड़ों लोगों को नया रोजगार दिया जाता है, तो ये वो नया भारत है जहां स्वच्छ भारत अभियान से 2.25 करोड़ से अधिक शौचालय का निर्माण किया जाता है, जिससे आज मेरी माँ बहन बेटियों को शौच करने के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता, जहां नई शिक्षा प्रणाली करोड़ों बच्चों को एक उज्जवल भविष्य देखने की ओर अग्रसर करती है, तो वहीं स्टार्टअप इंडिया जैसी मुहिम लाखों नए रोजगारों को जन्म देती है। महोदय, ये वो नया भारत है जहां डिजिटल इंडिया की सहायता से आज सड़क किनारे चाय बेचने वाली औरत भी खुले पैसे ना होने पर QR कोड आगे सरका देती है। और गर्व तो मुझे तब होता है जब भारत में हाल ही अगस्त में 10 बिलियन से अधिक ऑनलाइन लेन देन दर्ज कर एक नया मुकाम हासिल करता है। ये नया भारत है। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू टीम ए, दे हैव मेड अ वेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट। Now I'm inviting team B going against the motion to voice their case. Dear audience, I am envious. I am envious of the utter passion with which my worthy opponent speaks. However, I am not envious of the utter ignorance with which my worthy opponent speaks. He tells us and he congratulates us as a country on a whole, and absolutely we need to be congratulated because we've landed the Chandrayaan to the South Pole, the dark side of the moon. However, how do I congratulate the 80 million people out of 1.2 billion people who still live under the line of poverty? Or how do I turn a blind eye to the people who were promised 100% electrification 4 years ago, and still the Adivasi communities of Madhya Pradesh haven't seen an electric bulb or a meter in their village? How am I also supposed to turn a blind eye to the people who have poor net nutrition? 64% of the people in this country still go hungry and children have stunted growth. And if this wasn't enough, dear audience, how can I also forget all the people who are still averse from illiteracy? This is 2023 and my worthy opponent said ye naya Bharat hai, but the naya Bharat with the same old issues. I have a buffet, I have a platter of issues which I can list for you, and let me do that for you, which is illiteracy, poverty, political instability, corruption, communalism, criminalization of politics, gender discrimination, regionalism, and religious fundamentalism. Take your pick. And if this wasn't enough, dear audience, how do I always mention? How can I forget mentioning the number of children who still have not seen a proper toilet? Open defecation still remains a problem. And my dear audience, my worthy opponent talks about Swachh Bharat. Open defecation is also a very major problem when it is connected to nutrition, when it is connected to electricity, when it's connected to poverty, when it is connected to education as a whole. I would now request Hiren to put forward his views. Subah magroor ko wo sham bhi kar deta hai, shohratein chheen ke gumnaam bhi kar deta hai, samay se aankh milane ki himakat na karo, samay insaan ko neelam bhi kar deta hai. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, सदन पटल पर प्रस्तावित विषय की पुस्तक में से तर्कों के कुछ समीकरण आपके समक्ष पेश करूंगा जो ये सिद्ध कर देंगे कि यही समय सही समय नहीं है। मेरे विपक्षी काबिल वक्ता शायद तथ्यों का सही से अध्ययन करके नहीं आए हैं, तो मैं खुद इन्हें बता देता हूं। जिस समय भारत के अंदर भूख से तड़पती अंतड़ियों का आलम यह हो कि भारत भुखमरी में 116 देशों की सूची में से 107वें स्थान पर हो, जहां भारत के अंदर पर कैपिटा इनकम 1,14,000 से घटकर 91,000 आ गई हो, जहां 45 सालों में बेरोजगारी दर सबसे ऊपर हो, जहां टिकटॉक और पबजी बैन होने पर खुशी मनाने वाले लोगों को शायद पता ही नहीं कि पिछले 7 सालों में चीन से भारत के अंदर आयात 60% बढ़ा है और आज चीन का भारत के आयात में 15.42% का हिस्सा है। सन 1948 में देश के थानों के अंदर 6 लाख से ज्यादा आपराधिक मामले दर्ज हुए थे। आज जहां भारत आजादी का अमृत काल मना रहा है, तो मुझे ऐसे में कहते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि आजादी के 75 साल बाद 2021 में देश के थानों के अंदर आपराधिक मामले 60 लाख दर्ज हुए हैं और ये आंकड़ा पिछले 75 सालों में 10 गुना बढ़ा है। NCRB का सर्वेक्षण बताता है कि प्रतिदिन 80 से ज्यादा मर्डर और 1 घंटे में 3 से ज्यादा बलात्कार आज हो रहे हैं। प्राचीन काल में पूरी दुनिया को शिक्षा का
पाठ पढ़ाने वाला नालंदा क्षेत्र के अंदर आज हालात ये है कि कक्षा छठी से लेकर सातवीं आठवीं तक के महज 42.5% विद्यार्थी ऐसे हैं जो जोड़ गुणा और भाग कर पाते हैं। और महोदय, इससे भी ज्यादा बिनबना की बात तो यह है कि जो हिंदुस्तान पूरी दुनिया में युवाओं के हवाले से जाना पहचाना जाता है, वहीं आज के समय में हमारा वर्तमान युवा 30 सेकंड की रील से ज्ञान लेकर अपने आप को सर्वज्ञानी समझ रहा है। आज के समय में युवा अफीम के नशे में मदहोश होकर 4 बोतल बोट का काम मेरा रोज का जैसे गानों पर थिरकने को शानो शौकत समझता है। और आज के समय का युवा टीवी चैनल और अखबारों से मिलने वाली गलत खबर की एक चिंगारी से दिल्ली की सड़कों को टायरों की कालिक से पाट देता है। यह समय उचित समय नहीं है। जय हिंद, जय भारत। वेरी इंट्रीगिंग एंड इंटरेस्टिंग स्टांसेस पुट फॉरवर्ड बाय बोथ द टीम्स। नाउ लेट्स मूव टू आवर नेक्स्ट सेगमेंट ऑफ द डिबेट व्हिच इज द रीबटल एंड द सर रीबटल राउंड। सो नाउ आई इनवाइट टीम ए टू फॉर द रीबटल। So I had interesting points over here. Firstly, I would point towards something very interesting. When we stand with the farmers on the parched land and we protest with them, they call us Khalistan. When we do Article 370 abrogation in the Jammu and Kashmir, they call us Pakistan, as if they are the whole Hindustan. They were pointing towards something 107, that which we are ranking on the world rankings. I would like to highlight that those rankings are erroneous. It is just based upon the data of children. When they say that we are ranking 107, I want to question them that how come the minuscule of 3,000 people could be the appropriate statistics for the country like India to call us 107. When sitting in Punjab, we run a langar in the worldwide, then they call us 107th in the food security. I would like to highlight that if I talk about the agricultural growth, it has been $50.2 billion, that is 19.9% in last few fiscals. And if I talk about the GDP, ladies and gentlemen, I would highlight that it has increased from 19.9% in the last 4 quarters. Ladies and gentlemen, I would like to highlight and I would like to tell them that this is the country where we stand with our Hindu sisters when it comes about the consummation of the marriage, and we stand with our Muslim sisters something against nikah halala, and we pave the path of something that we call it uniform civil code. Ladies and gentlemen, this was my point. Thank you so much. दीप को बुझाया जा रहा है, नींव को हिलाया जा रहा है। दीप को बुझाया जा रहा है, नींव को हिलाया जा रहा है। ना ही कोई वजूद, ना ही कोई दम है, पर सिक्का उछाला जा रहा है। आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मुझे लगता है मेरे विपक्षी वक्ता के अनुरूप चिल्लाकर इस भोली भाली जनता को पागल बनाया जा सकता है। तो मैं इन्हें बता दूं कि आज जिस तरह से मेरे विपक्षी वक्ता ने नए भारत की नई तस्वीर को मिट्टी में मिलाने का कार्य किया है, मुझे शर्म आती है। जब विश्व की 30 सबसे बड़ी कंपनियों का भारतीय सीईओ होना अगर गर्व की बात नहीं है, तो हाँ, शायद ये भारत का समय नहीं है। 200 साल तक हम पर राज करने वाले देश का प्रधानमंत्री अगर आज मूलतः भारतीय है, तो हाँ, शायद ये बात मेरे विपक्षी वक्ता को हजम नहीं होती। जब एक छोटे से गरीब किसान का बेटा जुगाड़ू कमलेश अपने गांव से निकलकर शार्क टैंक का सफर तय करता है और अपने देश का नाम रोशन करता है, शायद अगर मेरे विपक्षी वक्ता के अनुरूप ये बात गलत है, तो शायद मुझे शर्म आती है। अगर राजातिवाद से ऊपर उठकर 4 साथियों का हाल ही में विश्व एथलेटिक्स स्पर्धा में जाना और एशियन रिकॉर्ड बनाकर विश्व में पूरे तिरंगे को झंडा लहराना, अगर ये मेरे विपक्षी वक्ता के अनुरूप अगर ये खटकता है, तो शायद मुझे इन पर शक होता है। और मेरा शक इसलिए भी लाजमी है क्योंकि महोदय, आज भारत खेल में आगे, शिक्षा में आगे, अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों में आगे, सेनानी शक्तियों में आगे, अर्थव्यवस्था में आगे, संस्कृति में आगे, और यहाँ तक कि अब तो राजनीति में भी आगे, तब मेरे को मुझे समझ नहीं आता कि भारत में ऐसी कौन सी ताकत है जो भारत को पीछे धकेल रही है। धन्यवाद। A lot of points have been made by team A. So now I invite the team B, which is against the motion for the sorry buttons. My worthy opponents have mastered a degree in giving you flowery language and poetic, resounding poetry here. But let me remind you, my dear audience, mere poetry is not going to suffice the fact that this country still has a population which goes hungry every single night. This country has a population that still has not seen the light of day. And we have Aditya 1, L1 going around the sun, jabki yahan pe roshni tak nahi milti hai. They tell us that we have
international ties that we are building. We talk about our decadent summits, but how are we forgetting the fact that my heart bleeds? Our land bleeds when we look at Manipur or we look at the plight of our wrestlers. You talk about the fact that we are not hungry. You talk about the fact that our GDP is soaring. Let me remind you, my dear friend, when we read our preamble, we were told that we are a sovereign, socialist, equal country. And yet, to this date, when I walk out on the street, I do not see equality. I see gender discrimination, I see harassment, and I also see famous names. You mention names like Sundar Pichai, Satya Nadella. Let me also mention names for you, dear audience, because it's absolutely necessary. Naresh Goyal was arrested by the ED for money laundering. How can I forget the infamous Vijay Mallya? And how can I forget Nirav Modi, who still has not made his appearance to the mainland? So when we take names, let me also remind you of these names, because ignorance, my friends, I understand for you might be bliss, but for us, bringing the clear picture out forward is an absolute necessary, which was very important for this rebuttal. Now over to Dhirendra Singh against the motion for the sir rebuttal. Gaya tore gaya, sharmaya dari gaya, tamasha dikhakar madari gaya. महोदय, मेरे विपक्षी काबिल वक्ता जो इस तार्किक हरे भरे मैदान को भावनात्मक रेगिस्तान में बदलने की कोशिश कर रहे हैं, मैं इनकी ये कोशिश पूरी नहीं होने दूंगा। मेरे विपक्षी वक्ता ने कहा कि दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों के अंदर भारत के सीईओज हैं, कोसीओज हैं, ये हम सबके लिए बहुत गर्व की बात है, पूरे भारत के लिए गर्व की बात है, परंतु वो ये बताते समय शायद भूल गए हैं और हमारे देश का अमूमन युवा चाय की टपरी पर होठों में सिगरेट फंसाकर धुएं के छल्ले उड़ाते हुए सिर्फ इंदिरा नूही, सुंदर पिचाई, सत्या नंडेला, इनके सिर्फ कसीदे पढ़ता है, इनके जैसे बनने का प्रयत्न नहीं करता है। मैं अपने विपक्षी वक्ता को बताता चलूं कि हमारे देश के अंदर 43,000 करोड़ प्रतिवर्ष विदेश में पढ़ने के लिए पैसा भेजा जा रहा है। इस बात से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे यहाँ का बड़ा मस्तिष्क हमारे भारत में नहीं बल्कि विदेश में जाकर काम कर रहा है। इसी का कारण है कि आज हम गूगल और ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म को अपने यहाँ नहीं बना पा रहे हैं। मेरे विपक्षी वक्ता ने नीरज चोपड़ा की बात करी, मुझे भी बहुत गर्व होता है, हम सबको बहुत गर्व होता है कि नीरज चोपड़ा स्वर्ण पदक जीतता है ओलंपिक के अंदर, परंतु शायद ये उस तथ्य को नहीं बताएंगे कि फीफा विश्व कप रैंकिंग में भारत 107वें स्थान पर है और भारत ने आज तक फीफा विश्व कप नहीं खेला। मेरे विपक्षी वक्ताओं ने कहा कि चंद्रयान जो है वो ऊपर जा चुका है, ये भी हम सबके लिए गर्व की बात है, परंतु शायद वो ये बात भूल बैठे हैं कि अकेले दिल्ली के अंदर हालात ये है कि आज हम चांद तक का तो सफर कर रहे हैं परंतु अकेली दिल्ली में प्रतिवर्ष 50,000 से ज्यादा लोग बेघर हैं और 164 लोग ठंड से छुटर कर प्रतिवर्ष मर जाते हैं। कातिल ने किस सफाई से धोई है आस्तीन, इन्हें पता ही नहीं कि लहू बोलता है। जय हिंद, जय भारत। दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग साइड्स पुट बाय बोथ टीम ए फॉर द मोशन एंड टीम बी अगेंस्ट द मोशन। नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द लास्ट सेगमेंट ऑफ दिस डिबेट, व्हिच इज द क्वेश्चन एंड आंसर राउंड विद द मॉडरेटर एंड टीम giving their final concluding stance on the topic. So my question from team A, which is for the motion, is don't you think that calling it the movement of India is a hype? Do you think we are selling all is well or all is actually well? So I have to be very responsible while answering this question from such a stage, because I have been aggressive, I have been putting over the points, but now is the time that I want to highlight the truth. We are actually in the era where everything is actually going well. Because as I highlighted the points about entrepreneurial wave, I would like to highlight that yes, 14% of women are in the entrepreneurial journey. 92.6, 92.683. This is the count of recognized startups in the country. If I talk about the women empowerment, I would like to highlight that yes, in this country we are heading towards an era wherein Asmita of Maharashtra, Sheepad from Odisha, and Bahini from Sikkim, these are the organizations who are working for providing the sanitary hygiene for the women. If I coin it today, there are 90% women who are using safe sanitary products like menstrual pads and the tampons, which are provided at a cost as low as rupees 1. Yes, we are heading towards a beautiful India. Summing up in a very poetic manner, I would just say thank you. मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि भारत केवल एक देश नहीं है,
भारत एक विश्वास है, एक एहसास है, और विश्वास के बल पे मुझे कहते हुए गर्व होता है कि हाँ, ये भारत का समय है। यह भारत का वही समय है जब भारत अपने अभी विदेशी उपकरणों को त्याग कर मेक इन इंडिया में सहयोग कर भारत की अर्थव्यवस्था को और मजबूत बनाएगा। ये वही समय है जब भारत अपने मतों का सही उपयोग कर भारत के लोकतंत्र में हिस्सा लेगा। ये वही समय है जब भारत विदेश में अध्ययन की राह छोड़कर गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और अमेज़न जैसे स्टार्टअप्स का भारत में अनावरण करेगा। ये वही समय है जब सामाजिक माध्यमों पर कुरीतियों और साथ ही भड़काऊ भाषणों को त्याग कर भारत को एक नया दृष्टिकोण देगा। और ये वही समय है भारत का जब भारत अपनी पुरातन संस्कृति को पहचान कर और साथ ही भारत को सफल बनाने के लिए कार्य करेगा। और मैं जाते जाते सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि हम जीत लेते हैं उसको जिससे ये दुनिया हारी है, हम जीत लेते हैं उसको जिससे ये दुनिया हारी है। महाशक्तियों देख लो ताकत, अब भारत की बारी है। महाशक्तियों देख लो ताकत, अब भारत की बारी है। अमृतकाल के स्वर्णिम युग में सफर हमारा जारी है, चांद हमारी मुट्ठी में, अब सूरज की तैयारी है। जय हिंद। Great views put forward by Team A. A huge round of applause for Team A. Now my question to Team B. Do you think that the economic growth, controlling of inflation and welfare schemes like Jan Dhan, where more than 50 crore people in India have got their bank accounts, first bank accounts, and Abhiyan like Swachh Bharat Abhiyan, where 11 crore people have got toilets, is that a media hype? Thank you for the question, ma'am. Firstly, I would like to answer this question in two parts. Number one, definitely not a media hype. We do hear things on the TV. We do listen to them. And as youth, we are swayed to believe them because it's packaged and portrayed in such a way. My dear audience, all these schemes, which are also known as freebies, our Prime Minister himself calls these freebies and revadi schemes. Let me tell you that these only happen when the electoral season is there. And also these schemes look beautiful on paper. I would want to believe that yes, these many bank accounts have been opened, these many people have been benefited, but then when we actually look at the ground reality and we take into consideration the population of this country, we have to know that these schemes do not reach to everybody, and open defecation still remains a problem. People still keep going to the banks, they still come back empty-handed, and these are all promises which are fed in a very beautiful package. मैं बस इतना ही कहूँगा कि जैसे कि मैंने बताया और हम सबको पता है कि भारत जो है वो पूरी दुनिया में युवाओं के हवाले से जाना पहचाना जाता है। इसका मतलब यह है कि हमारे यहाँ 70-75% आबादी जो है वो युवाओं की है। तो ऐसे में समय सही है या ख़राब है, इसकी जो जिम्मेदारी है वो किसी सरकारों पे नहीं बल्कि हमारे देश के युवाओं के ऊपर है। तो अगर ऐसे में हमारे देश का युवा रील्स की दुनिया में खोया रहेगा जबकि रियल की दुनिया में नहीं खोएगा, तब तक हमारा समय जो है वो कभी भी सही नहीं आ सकता। जब तक हमारे देश का युवा सिर्फ ट्विटर प्लेटफॉर्म इनकी दुहाई देता रहेगा जबकि खुद इसको भारत के अंदर डेवलप करने की कोशिश नहीं करेगा, जब तक भारत का सही समय नहीं आ सकता। जब तक हमारे देश का युवा अपने कांधों पर इस देश के भविष्य की जिम्मेदारी लेकर आगे नहीं बढ़ेगा, तब तक हमारे देश का समय जो है वो सही समय नहीं हो सकता है। और जब तक हमारे देश का युवा, सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो आज वर्तमान हिंदुस्तान में हमारे युवाओं को वो कि हमारे भारत जो है वो इस समय प्रगतिशील देश है, और प्रगतिशील देश को और ज़्यादा असीम ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए उस देश के सिर्फ और सिर्फ युवाओं की जिम्मेदारी होती है। तो हम सबको ये जिम्मेदारी अपनी समझनी होगी और उसके बाद यकीनन भारत का समय अच्छा होगा और हम विश्व गुरु भी बनेंगे। थैंक यू टीम बी। विद दैट आवर डिबेट सेशन कम्स टू एन एंड। अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल द पार्टिसिपेंट्स। Now, for the moment we have all been anxiously waiting for since the morning, the interaction with Shri Anurag Thakurji. Shri Anurag Thakurji is the Union Minister for Information and Broadcasting, Youth Affairs and Sports. Yahi samay hai, और इस समय भारत का है, भारत के युवाओं का है। और ये मैं नहीं कहता, ये आज दुनिया कहती है, क्योंकि भारत का सामर्थ्य, भारत की ताकत, भारत के युवाओं का सामर्थ्य
आज पूरी दुनिया जान चुकी है। सरकारें चलती हैं, सरकार की एक दो प्रमुख उपलब्धियां होती बताना बहुत आसान होता है, लेकिन आज देश के पास ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो करते भी हैं और अगला लक्ष्य भी रखते हैं। और अगर हम शुरू करें आज की प्रेजेंटेशन का, व्हाट डज दिस मीन फ्रेजाइल फाइव टू टॉप फाइव, जब 2014 में देश के लोगों ने प्रधानमंत्री जी को उस समय बागडोर दी देश को आगे ले जाने की, इंडिया वॉज अमंग द फ्रेजाइल फाइव इकोनॉमीज ऑफ द वर्ल्ड, लड़खड़ाती चरमराती अर्थव्यवस्था थी, लेकिन मेहनत प्रयास हो, ईमानदारी हो, और जो उनकी एक बात आपको याद रखनी होगी, आप याद करिए, उन्होंने कहा था रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांसफॉर्म, उसको कृतार्थ करते हुए दिखता है कि अगर मन से काम करो, ईमानदारी से करो, तो लड़खड़ाती चरमराती अर्थव्यवस्था से निकालकर आपने दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत को बना दिया है। और मुझे पूर्ण विश्वास है जब आप उनको तीसरी बार आप प्रधानमंत्री बनाओगे तो 2 साल के अंदर ही भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी बनकर तैयार हो जाएगा। मैं इस पे आऊंगा कि इकॉनमी के लार्जेस्ट, यू नो, वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी का क्या फायदा है और व्हाट डज इट मीन टू बी अमंग द टॉप फाइव इकॉनमीज, आई विल कम लेटर ऑन दैट। सो इफ यू गो हियर, व्हाट डज दिस शो, दिस शोज द सॉफ्ट पावर ऑफ इंडिया फ्रॉम स्पोर्ट्स टू साइंस। इनमें से पहचानते हो किसी को आप? किसको पहचानते हो? दूसरा कौन है? चंद्रयान तो पहला है भाई, कौन है? कहां लैंड किया विक्रम लैंडर? किसके साउथ पोल पे? और कौन सा देश है जो सबसे पहली बार साउथ पोल पर? किसका भारत? हमारे भारत, हमारे वैज्ञानिकों ने कर दिखाया जो दुनिया का कोई और देश नहीं कर पाया था हमारे वैज्ञानिकों के लिए। और मुझे लग रहा नीरज चोपड़ा मुझे गले लगाने वाला है आके। मेरा मन कर रहा है भाई, अंडर 20 टाइटल गोल्ड, एशियन चैंपियनशिप गोल्ड, एशियन गेम्स गोल्ड, कॉमनवेल्थ गेम्स गोल्ड, डायमंड टाइटल लीग गोल्ड, ओलंपिक्स गोल्ड, और अब वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में भी अपना गोल्डन बॉय ने गोल्ड मेडल जीता है। 121 साल लगे हमें गोल्ड मेडल जीतने के लिए एथलेटिक्स में, 121 साल। और चंद्रयान पे मैं इतना ही कहूंगा, चंद्रयान वन अटल बिहारी वाजपेयी जी ने लॉन्च, उन समय उनके समय पैसे दिए गए, सब फंड किया गया, शुरुआत की गई। जब ये लैंड हुआ तो जवाहर पॉइंट उसका रखा गया, यूपीए के समय हुआ। यूपीए के समय चंद्रयान टू होना था तो बजट में कमी कर दी गई। मैं आपके ध्यान में इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि आपको किताबें इतनी पढ़नी पड़ती है, सब आपके ध्यान में आता नहीं होगा, तो मेरे पास अवसर है बताने का। 2013-14 तक 5,442 करोड़ रुपया बजट होता था इसरो के लिए, स्पेस सेक्टर के लिए, आज बढ़ाकर 12,544 करोड़ रुपया बजट है। और कोई कमी नहीं रखे, एंड मैनी ऑफ द हॉलीवुड मूवीज लाइक ग्रेविटी एंड ऑल कांट बी मेड इन दैट काइंड ऑफ बजट व्हाट वी हैव अचीव्ड फॉर द चंद्रयान मिशन 3। दैट मीन्स 615 करोड़ रुपया खर्च करके धरती से चंद्रमा तक पहुंचाने का काम कोई कर सकता है तो हमारा भारत कर सकता है। और अगर आगे मैं चलूं इसके आगे आहिस्ता आहिस्ता, तो फ्रेजाइल फाइव इकोनॉमी ट्रांजिशन फेज जो 2014 से 23 तक था, रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांसफॉर्म और टेक्नोलॉजी का उपयोग। अब अगर मैं इसमें कहूं ये जो एंड में लिखा है ब्राइट स्पॉट, ये मैं नहीं कहता, ये वर्ल्ड बैंक IMF इसके अधिकारी कहते हैं, जब दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाएं स्लो डाउन हो रही है और वो कहते हैं कि उनके बहुत मंदी आने वाली है, कई जगह आ गई,
तब भारत देखिए कैसे बढ़ रहा है। और इसके कारण क्या है? फ्रेजाइल फाइव होने के, क्योंकि क्या है, हमारी याददाश्त कम होती है, नया नया आता रहता है, पिछला डिलीट होता रहता है। 2014 से पहले स्कैम्स नज़र आते थे, 2G, CWG, कोल स्कैम, अंतरिक्ष स्कैम, सबमरीन स्कैम। आज 9 साल में आपको एक भी घोटाले की आवाज़ नहीं आई होगी, तो लगता है कि स्कैम नहीं है। पॉलिसी पैरालिसिस, निर्णय करने की क्षमता ही नहीं थी, क्योंकि रिमोट कंट्रोल ये वाला नहीं, उस समय सत्ता वाला वो किसी और के हाथ में होता था, तो निर्णय नहीं हो पाते थे। जब मैं इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट की बात करता हूं, इसके कई उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे। और उसके अगर आप देखेंगे हाई इन्फ्लेशन रेट, आज इन्फ्लेशन की दर क्या है भाई? आज मैं पुरानी तो बताऊंगा आपको, आज की क्या है? अगर मैं 2013-14 की बात करूं, तब कोविड क्राइसिस भी नहीं थे, तब कोई स्लो डाउन भी नहीं था, तब दुनिया के सामने संकट भी नहीं था। तब 2013-14 में 13.2% इन्फ्लेशन रेट था, और उसके आगे डेप्रिसिएशन ऑफ करेंसी, भारत की करेंसी लगातार डेप्रिशिएट कर रही थी, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट, फिजिकल डेफिसिट लगातार बढ़ रहा था, बहुत ऊंचा था, इसका मतलब खतरे की घंटी थी, और जो विदेशी कर्ज था लगातार बढ़ रहा था। इससे क्या हुआ, हमारी रेटिंग्स गिरी, FDI जो विदेशी पूंजी निवेश है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो आना कम हो गया, एक्सपोर्ट हमारे कम हुए। ये अगर आप देखेंगे 2002 में भारत कहां पे खड़ा था, उसके बाद भारत कैसे कैसे ऊपर आना शुरू हुआ 2008 में, वो साल चलते जा रहे हैं, भारत कैसे ऊपर आता जा रहा है। देखिए 2014 में कहां पे था, 10वें नंबर पे, अब आते आते 2017-20, अब हम आते आते 5वें नंबर पर, हमारा भारत दुनिया की अर्थव्यवस्था बन गया है। और 2027 तक ये तिरंगा झंडा दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हमारा भारत बन जाएगा। और यह हुआ कैसे, यह है इसकी मैं डिटेल्स में आपको जाऊंगा। दिस इज अ स्नैपशॉट व्हाट यू कुड गो थ्रू, दीज आर द 11 पॉइंट्स, आई मे रन यू थ्रू इट। वेलफेयर टू द लास्ट माइल, ये स्माइल जो इसके चेहरे पे नजर आ रही है ना, this is by ensuring the last mile delivery, and for that you have to use the technology, you have to have a transparent system, and you have to have pro poor schemes or the welfare schemes which should be delivered to the last mile. agar aap dekhoge desh mein 45 crore logon ke paas bank khate hi nahi the, aur 15 august 2014 ko pradhanmantri modi ji ne lal kile ki prachir se kaha, देश के हर व्यक्ति को अर्थव्यवस्था से जोड़ेंगे, बैंक खाते खोलेंगे। बहुत मजाक उड़ा, इतना मजाक उड़ाया गया, गरीब बैंक खाता क्या करना है, कौन पैसा जमा कराएगा। 45 करोड़ बैंक खाते उसके बाद खुले, आज 2 लाख करोड़ रुपया देश की गरीब जनता का भी उन खातों में जमा है, जो आज अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के काम आ रहा है। स्वनिधि योजना, मुद्रा योजना, अब कोविड के समय सबसे बड़ी समस्या थी कि हमारे रेडी पटरी वाले, चाय वाले, इन सब के लिए, ये कोई फॉर्मल इकोनॉमी से नहीं आते हैं, एंड हु विल लेंड देम मनी, वो ऐसे ब्याज चक्र में फंसे होते हैं कि उनको अगर कोई 1000 रुपया देता है लोन, तो 100 रुपया पहले दिन काट लेता है कि भैया तो मैंने काट लिया, फिर उसका चक्र वो चलता रहता है, महीने के 3% पे, 2% पे, 2.5% पे, साल का 36% ब्याज बनता है उस तरह से। यहाँ पे मोदी जी ने उनको बगैर गारंटी के पैसा दिया स्वनिधि में, रेडी पटरी वाले को 10,000 रुपया, और डिजिटल पेमेंट करता तो इंटरेस्ट भी माफ़ कर दिया। आज ये लाभ मिला है कि अब वो 10,000 रुपये वाले की सिबिल रेटिंग बेहतर होती चली गई, 10 से 20,000, 20,000 से 50,000 का लोन लेके अब उनको अपना काम धंधा बढ़ाने के अवसर मिल पाए। सत्ता में आने से पहले हमने देखा था ऐसे बहुत सारे खजाने खाते थे जहाँ पे ना बेटी पैदा होती थी लेकिन उसके पैदा होने पे सब कुछ बेनिफिट मिल जाते थे, उसकी शिक्षा होती थी, शादी होती थी, विधवा भी हो जाती थी और उसका खाता चलता रहता था, जो कभी पैदा ही नहीं हुई।
यानी कि फर्जी खाते बनते थे, आज आधार के कारण और डीबीटी के कारण ऐसे लाखों खातों को बंद किया गया और देश का 2,75,000 करोड़ रुपया बचाने का कार्य पिछले 9 सालों में हुआ है जो गरीब कल्याण पे लगा है। एंड इफ यू लुक एट द जेम डिजिटलाइजेशन ऑफ द गवर्नमेंट सप्लाईज, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की मैं अगर बात करूं, ये अगर आप कॉलेज में हैं आप भी अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं, आप ट्रेडिंग करना चाहें, मैन्युफैक्चरर आपकी फैमिली में से कोई हो। पहले बड़े बड़े लोग सरकारों को सप्लाई करते थे, पूरी सरकारों में। आज ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बन गया, कोई भी सप्लाई कर सकता है, छोटे से छोटा भी व्यक्ति उसमें कर सकता है। ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट प्लेस इज फॉर द फार्मर्स, दे कैन सेल देयर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ऑनलाइन एंड द एपीएमसी मार्केट्स हेल्प देम टू डू इट। फास्टैग आपने टोल्स पे देखा ही होगा कि कैसे लंबी कतार में लगने के बजाय आज फास्टैग के कारण आप सीधा टेक्नोलॉजी का उपयोग करके निकलते हो। ये मैंने मुद्रा योजना का कहा कि 43 करोड़ लोन दिए गए और 25 लाख करोड़ रुपया हिंदुस्तान के लोगों को बगैर किसी गारंटी के दिया गया, हिंदुस्तान के लोगों पे विश्वास करके ये मोदी जी ने दिया। और मुझे कहते हुए प्रसन्नता है इस मुद्रा योजना में एनपीए बहुत कम हुए क्योंकि विश्वास किया गया, तो विश्वास पर खरे भी उतरी, तो किस देश की जनता, भारत की जनता खरी उतरी है। तो भारत की जनता के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए। और डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया पे बहुत बातें सुनी। चिदंबरम जी का नाम तो नहीं सुना किसी ने? सुना है ना। उनका एक भाषण देखना राज्यसभा में, उन्होंने कहा क्या मोदी जी कहते हैं, गांव में जाएंगे, डिजिटल पेमेंट होगी, ये होगा, क्या होगा डिजिटल इंडिया से। उन्होंने कहा 8.5 रुपये अगर किसी को पेमेंट करने को, कोई कैसे पेमेंट करेगा, ना नेट होगा, ना फोन होगा, ना ये होगा। जिस दिन उन्होंने कहा उस दिन के 2 साल से कम समय के अंदर आज देश का कोई कोना पकड़ लीजिए, QR कोड जो मेरे युवा साथी ने राय ने कहा था कि आगे खिसका देती हैं और आप अपनी पेमेंट कर देते हैं, असंभव को भी संभव करने का काम किया। और दुनिया की, इफ यू लुक एट द वर्ल्ड फिगर्स, आउट ऑफ द टोटल डिजिटल पेमेंट मेड अक्रॉस द वर्ल्ड 46% पेमेंट्स आर मेड इन इंडिया, जिसके बारे में कहते थे क्या होगा। और ये आंकड़े देखिए जी, 42.6 बिलियन कॉन्टैक्टलेस मर्चेंट ट्रांजैक्शंस, पैसा कितना, 30 लाख करोड़ रुपया 2022-23 में। अब नहीं तो आज आप भी नोट ही गिन रहे होते, उसे छुट्टी मिली है। ये सारे आंकड़े बहुत कुछ कहते हैं, मैं इस पर ज़्यादा समय नहीं आपका लगाऊंगा, लेकिन इतना ही कहूँगा, आज जैम ट्रिनिटी के माध्यम से जनधन आधार मोबाइल, लोगों का जीवन भी आसान हुआ है, ट्रांसपेरेंसी भी आई है और अकाउंटेबिलिटी भी टेक्नोलॉजी ने तय कर दी है। डिजिटल रेवोल्यूशन एक नहीं अनेक हमारी उपलब्धियां हैं। UPI जिसकी बात अशोक जी कुछ देर पहले कर रहे थे, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, आगे डिजिटल एंटरटेनमेंट, OTT तो नहीं देखता कोई, कॉलेज में कहाँ यूनिवर्सिटी में समय मिलता है, मिलता है, कौन सी अच्छी सीरीज है आजकल, असुर, और कितना पढ़ाते हो रश्मि जी आप, यहां पे किसी को OTT और TV देखने का समय ही नहीं है। आज दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट में से एक भारत है जो 28% ग्रोथ रेट OTT की हर साल है, और मीडिया एंड एंटरटेनमेंट सेक्टर हमारा $100 बिलियन का 2027-28 तक हो जाएगा, आज वो $30 बिलियन का है। ये देखिए कितना ग्रोथ रेट इस सेक्टर में है। इसके अलावा डिजिटल एजुकेशन हो, ई एजुकेशन की हमने बात ही की, ई कोर्ट्स की बात की है, OPD सर्विसेज की, अब तो डिजिटल हेल्थ कार्ड भी आपका आने वाला है, और गिग इकोनॉमी और वर्कर्स, इन सब में अगर देखा जाए तो भारत बहुत आगे निकला है, दुनिया के बड़े बड़े देश नहीं कर पाए। अमेरिका, यूरोप, सब तरफ अगर आप बात करोगे, आपके तो बहुत सारे रिश्तेदार कई लोगों के होंगे, चेक काट काट के सरकारें भेजती रही कोविड के समय, वो इनकैश नहीं हो पाए। यहाँ मोदी जी ने एक बटन दबाते थे, देश की 20 करोड़ महिलाओं के खाते में
31,000 crore रुपया मदद के रूप में पहुंचा दिया, विद इन फ्यू सेकेंड्स पहुंचा दिया। दैट इज द पावर ऑफ डिजिटल टेक्नोलॉजी। अब ईमानदारी की बात आती है, ईमानदारी चाहे पढ़ाई में हो, ईमानदारी चाहे खेल कूद में हो, ईमानदारी धंधे में हो, ईमानदारी सरकार में हो, जहाँ ईमानदारी होती वहाँ रिजल्ट बेहतर होते हैं। और ये ईमानदारी से सरकार चली तो जैसा मैंने आपको पहले बताया 10 करोड़ फेक खाते निकाले गए, 2,75,000 करोड़ रुपया बचा हमारा, पब्लिक टेंडर भी ई टेंडर कर दिए गए और इसी तरह से प्रोक्योरमेंट भी ऑनलाइन कर की गई। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की हम लोग इस्तेमाल सरकार में हमने करना शुरू कर दिया है, उसके बहुत अच्छे हमें लाभ मिल पा रहे हैं। ये गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस में 31 लाख प्रोडक्ट पोर्टल पर अवेलेबल है। ये दुनिया के किसी पोर्टल पर 31 लाख शायद ही हों, भारत सरकार के यहाँ पर 31 लाख हैं। और 2 लाख करोड़ रुपये से ज़्यादा की मर्चेंडाइज खरीदने का काम भारत सरकार ने सन 2022-23 में किया। ये देखिए क्या है टॉप्स, क्या है टॉप्स कोई बता सकता है? टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, इसमें बोर्डिंग लॉजिंग ट्रेनिंग एवरीथिंग इज टेकन केयर बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, वेदर लोकली और ग्लोबली वी टेक केयर ऑफ द एक्सपेंसेस एंड द प्लेयर्स आर पेड 6 लाख रुपीज आउट ऑफ पॉकेट अलाउंस। आपके घर वाले भी आपको 6 लाख रुपया जेब खर्च साल का नहीं देते होंगे, हम भारत के खिलाड़ियों को 6 लाख रुपया जेब खर्च और उनकी पूरी ट्रेनिंग का खर्चा भारत सरकार उठाती है, ये करते हैं। और आप इसके आगे देखेंगे खेलो इंडिया स्कीम में 3,000 करोड़ रुपया स्पोर्ट्स इंफ्रा पे, तो जो अशोक जी पहले कह रहे थे कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स, यूनिवर्सिटी गेम्स एंड विंटर गेम्स इज अ प्लेटफॉर्म वेयर मोर देन 15,000 प्लेयर्स पार्टिसिपेट एवरी ईयर। एंड इफ यू लुक एट द हरियाणा यूथ गेम्स लास्ट ईयर, देवर 12 नेशनल रिकॉर्ड्स ब्रोकन एंड आउट ऑफ 12 11 आर ब्रोकन बाय द वुमेन स्पोर्ट्स पर्सन्स, 12 में से 11 लड़कियों ने तोड़ने का काम किया है। कोई मुझे बता सकता है भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक्स में पहला मेडल किसने जीता? टोक्यो ओलंपिक्स में ध्यानचंद जी तो हॉकी में बहुत पहले, टोक्यो ओलंपिक मीराबाई चानू, बिल्कुल ठीक कहा। और मीराबाई चानू ने इंजर्ड थी 6 महीने पहले टोक्यो ओलंपिक से, हमने रातों रात कोविड के समय 24 घंटे में वीजा लगा के यूएस भेजा, ट्रेनर भेजा, फिजियो भेजा, वहां ट्रेनिंग कराई और भारत की बेटी जब ओलंपिक में गई तो टोक्यो में पहला मेडल मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में जिता कर दिया। अभी मैं यूनिवर्सिटी में खड़ा हूं, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी गेम्स की बात करूं तो 60 साल में भारत ने केवल 18 मेडल जीते थे यूनिवर्सिटी गेम्स में, लेकिन इस साल जब वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स चाइना में हुई तो हमने एक ही बारी में 26 मेडल जीते हैं जिसमें से 10 गोल्ड मेडल हैं। ये भारत की स्पोर्ट्स में बढ़ती हुई ताकत। अंडर 20 में हमारे रेसलिंग में देखा जाए तो अंतिम फेंगाल हो या फिर हमारी सविता प्रिया हो, इन सब ये वर्ल्ड चैंपियन बनी अंडर 20 में। हमारी 4 बॉक्सर वर्ल्ड चैंपियन बनी बॉक्सिंग में, निखित जरीन हो, लवलीना हो, प्रवीण हुडा हो, स्वीटी बोरा हो, ये सब। और इसी तरह से जेवलिन की जब बात की गई तो पहली 6 पोजीशन में से 3 भारत की हैं, 5वें नंबर पे किशोर जेना, 5वें नंबर पे मनु डीपी और नंबर 1 पे गोल्ड जिताने वाले कोई और नहीं, नीरज चोपड़ा, भारत से उन्होंने करके दिखाया। सैफ गेम्स फुटबॉल हम लोग जीते, हॉकी की मेंस सीनियर जूनियर वो हम लोग जीते, एक के बाद दूसरे टूर्नामेंट में बहुत शानदार प्रदर्शन किया। और 17 साल की बेटी अदिति ने आर्चरी के कंपाउंड में भी सबसे कम उम्र में गोल्ड मेडल जीतने वाली अदिति बनी भारत से। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन ये सब तब हो पा रहा है जब भारत सरकार ने बजट 3 गुना ज़्यादा कर दिया और देश को एक ऐसे प्रधानमंत्री मिले जो खिलाड़ियों का मनोबल भी बढ़ाते हैं, सुविधाएँ भी बढ़ाते हैं और संसाधनों में कोई कमी नहीं छोड़ते। दुनिया का शायद ही कोई प्राइम मिनिस्टर ऐसा होगा जो खिलाड़ियों को इतना समय दे के मिलते हैं। अभी भी प्रगनंदा आए 18 साल की उम्र में चेस वर्ल्ड कप में पहले दो में वो आए फाइनल में पहुंचे। उनके परिवार कितनी हम्बल बैकग्राउंड है, बहुत गरीबी वाले परिवार से निकल के आज वर्ल्ड कप के फाइनल में मैग्नस कार्लसन के खिलाफ खेलना ये कोई छोटी बात नहीं थी। ये भी किसी ने किया तो भारतीय ने ही करके दिखाया। सिक्योरिंग इंडिया,
सुरक्षा से बड़ा कुछ नहीं, सुरक्षित भारत नहीं होगा तो आप भी इस हॉल के अंदर सुरक्षित नहीं होंगे। आज यूक्रेन की जो हालत है, वहाँ हमारे 23,000 विद्यार्थी पढ़ते थे, अगर वो सुरक्षित होता तो वहीं पढ़ते, लेकिन उस युद्ध की भूमि में से भी ये भारत देश इकलौता ऐसा देश है जिसके प्रधानमंत्री ने रशिया के प्रेसिडेंट को भी फोन किया, यूक्रेन के प्रेसिडेंट को भी फोन किया, युद्ध विराम करवाया और उस युद्ध विराम को करवा के बीच में से 23,000 विद्यार्थियों को युद्ध की धरती से बगैर खरोंच लगे हिंदुस्तान वापस लाने का काम ऑपरेशन गंगा के माध्यम से किया है। भाई जिसके जिसको भगवान ने दो हाथ दिए जरा वो ऑपरेशन गंगा के लिए तो तालियां उतनी जोर से बजनी चाहिए। मैं ये इसलिए कह रहा हूं, मैंने पंजाब का वो समय देखा जब यहां टेररिज्म पीक पर था। पीक पर मतलब एक बुलेट निकल जाता था तो लगता था ना जाने कौन गनमैन आ गया है, किसी ने कंबल ओढ़ा होता तो लगता था इसके नीचे एक 47 ही होगी। उस समय या इस समय भी यहां पे भी कुछ हो जाए, कोई ये कहे कि एकदम से आपको निकालना, तब भी निकालना मुश्किल होगा। दूसरे देश से 23,000 लोगों को निकालकर, भारतीयों को निकालकर लाना और भारत के तिरंगे झंडे के प्रिंट निकाल के झंडे पकड़ के कई और देशों के लोग भी भारत माता की जय करते हुए तिरंगा पकड़कर वहां से निकलकर आ गए। अगर आप ये देखेंगे G20 से पहले मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं। आप में से किसी का कोई रिश्तेदार विदेश में रहता है तो कृपया करके हाथ खड़ा करें। कुछ लोगों के रहते हैं, आप में से किसी को विदेश जाने का अवसर मिला? कुछ लोगों को मिला है। अगर आपने अनुभव किया, आज उनसे पूछिए जिनके पास इंडियन पासपोर्ट होता था, ये कहते थे भारतीय हैं, तो अधिकतर लोग उनको एशियन कह के साइडलाइन कर देते थे, भारत को नहीं पूछते थे या तवज्जो नहीं मिलती थी। आज आप दुनिया के किसी कोने में जाएं, आप गर्व के साथ कह सकते हो हम भारतीय हैं। एक बड़ा बदलाव आया है, द वैल्यू ऑफ इंडियन पासपोर्ट हैज इंक्रीज्ड। क्यों हुआ? उसके दो तीन कारण हैं। इंडिया हैज बिकम द फर्स्ट रिस्पॉन्डर। नेपाल में अर्थक्वेक आया, भारत ने सबसे पहले मदद की। टर्की सीरिया में आया, भारत ने सबसे पहले मदद की। अफगानिस्तान में मुसीबत आई, तब भारत ने सबसे पहले मदद की। हमारे गुरुद्वारों पर संकट छा गया था, सिख परिवार फंस गए थे, स्पेशल फ्लाइट्स भेजकर अफगानिस्तान से गुरु ग्रंथ साहब भी और सिख परिवारों को निकालने का काम भी भारत सरकार ने किया, तो फर्स्ट रिस्पॉन्डर के रूप में हमने काम किया है। ऑपरेशन गंगा के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, लेकिन इसके साथ बहुत सारे और ऐसे उदाहरण हैं। जब हम यूक्रेन बार की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा दिस इज नॉट द टाइम फॉर वॉर, डिप्लोमेसी डिस्कशन कैन हेल्प अस टू डिसाइड, और टेबल पे बैठ के निर्णय हो सकते हैं। दुनिया ने उसको सराहा। और अब भी देखें वैक्सीन मैत्री, अभी अशोक जी कर रहे थे जय अनुसंधान की बात, मैं इतना ही कहूँगा साइंस को केवल बल ही नहीं दिया, हमारे साइंटिस्ट ने, हमने बहुत कम पैसा उस समय भी अपने यूनिट्स को मदद करने के लिए दिया, एक नहीं दो वैक्सीन बनाई। दुनिया भर का कोई देश ये नहीं कर पाया जिसने आरोग्य सेतु ऐप बना के उस समय ट्रैकिंग की हो, कोविन ऐप पे आपको डिजिटल सर्टिफिकेट मिला हो। सुंदर पिचाई मुझे पिछले साल मिले तो उन्होंने कहा मैं आज भी हार्ड कॉपी लेके चलता हूँ क्योंकि मुझे दुनिया भर के कई देशों में दिखाना पड़ता है कि मैंने कोविड का सर्टिफिकेट लगाया है। लेकिन 220 करोड़ वैक्सीन भारत में लगी, 100 करोड़ से ज़्यादा भारतीयों को लगी। आज उनको कागज़ का सर्टिफिकेट नहीं, अपने मोबाइल पर ही दिखाना होता, दुनिया के किसी देश में जा सकते हैं, ये भारत ने करके दिखाया है। दुनिया के देश जब संकट में थे तो भारत ने वैक्सीन भी दी, मेडिसिन भी दी। 160 देशों को वैक्सीन देने वाला दुनिया में एक ही देश है और उसका नाम भारत है, इसलिए भारत का कद लगातार बढ़ रहा है। आज ब्रिक्स के देशों की एक्सपेंशन हुई, मेंबरशिप की एक्सपेंशन, भारत का बहुत बड़ा रोल था। इंडिया हैज बिकम द वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ, ये उभरते हुए देश जो लीस्ट डेवलप कंट्रीज हैं या डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनकी आवाज भारत बना है, हर पटल पर भारत आवाज रखता है। कैसे बना? क्योंकि स्थिर सरकार भारत में बनी, मजबूत नेता हमें मिला और स्थिरता के कारण
समृद्ध संपन्न और सशक्त भारत का निर्माण तो हुआ, लेकिन दुनिया भी आज भारत में उम्मीद देखती है, होप देखती है। द वर्ल्ड सी ए रे ऑफ होप इन इंडिया एंड द इंडियन लीडरशिप टुडे। और हमें इस उम्मीद पर खरा उतरना है, ये भारत के सामर्थ्य की बात है। और G20 जब हम कर रहे हैं, दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया। 60 शहरों में 200 से ज्यादा मीटिंग हमने आधिकारिक मीटिंग की, ऑफिशियल मीटिंग्स की, जहां 3000 से ज्यादा विदेशी डेलीगेट्स आए। जो वर्किंग ग्रुप एंड एंगेजमेंट ग्रुप्स थे, उनमें तो बहुत सारा अलग से काम हुआ। अपनी आर्ट कल्चर ट्रेडिशन, इसको दिखाने का कार्य हुआ है। दुनिया को एक नए भारत की तस्वीर दिखी, जहां एक और हमारी परंपराएं, कला, संस्कृति, साहित्य देखा, वहीं पर नए भारत की बुलंद तस्वीर देखी कि डिजिटल करेंसी कैसे है, UPI भीम डिजिटल पेमेंट्स हम कैसे कर रहे हैं, वुमेन लेड डेवलपमेंट क्या होती है। भारत में इजिप्ट के राष्ट्रपति आए तो मोदी जी को कहने लगे पिछले साल 26 जनवरी की परेड पे कि मोदी जी, दुनिया तो ऐसे ही कहती है वुमेन एम्पावरमेंट की बात, आपके कर्तव्य पथ पर दिखता है कि आपकी सेना से लेकर, आपके विज्ञान से लेकर, आपके शिक्षक से लेकर, आपकी पायलट्स तक महिलाएं, महिलाएं और महिलाएं ही सबसे आगे चल रही हैं। और आज दुनिया के सबसे ज्यादा महिला पायलट्स किसी देश में है तो भारत में है। भारत की राष्ट्रपति महिला है, आदिवासी भी हैं। लेकिन ये जो G20 है, इसमें हमने दुनिया में बंद कमरे में G20 होती थी, हमने देश के कोने कोने तक G20 का आयोजन करके दिखाया। मेरे अपने डिपार्टमेंट यूथ अफेयर्स ने 16,000 से ज़्यादा कार्यक्रम कराए, 26 लाख युवा सीधे होता है, जैसे आप इस हॉल में बैठे ऐसे जुड़े, करोड़ों लोग वैसे जुड़े जो जिनको इनडायरेक्टली जाके हमने बताने का काम किया। और ये जो अवार्ड्स की मैं बात कर रहा हूँ, मोदी जी के मुझे कहने की जरूरत नहीं, एक नहीं अनेक देशों ने अपने देश का पहला अवार्ड जो होता है सबसे बड़ा, वो मोदी जी को दिया। दुनिया के राष्ट्रपति का शायद ही किसी ने ऐसा मान सम्मान किया हो जैसे पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री ने मोदी जी के पांव छूकर उनको गले लगाया, और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने कहा मोदी इज द बॉस, इटली की प्रधानमंत्री ने कहा मोदी इज द मोस्ट लव्ड लीडर इन द वर्ल्ड, और अमेरिका के राष्ट्रपति ने कहा मोदी जी आपका ऑटोग्राफ चाहिए कि आप मेरे देश में इतने पॉपुलर। अमेरिका में व्हाइट हाउस में कभी इतने लोग नहीं आए, यहां तक कि अमेरिका के राष्ट्रपति ने कहा कि उनको लगता था कि पोप जब आए तब सबसे ज्यादा लोग उनसे मिलने आए होंगे, लेकिन जब मोदी जी वहां पर गए तो वो भी रिकॉर्ड टूट गया, उससे कई गुना ज्यादा लोग वहां पर आए। तो ये नए भारत की नई तस्वीर है। और ये देखिए जो आपकी हेडलाइंस बनती है, इंडिया की प्लेयर ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ इन एशिया से लेके गेम चेंजिंग रेवोल्यूशंस की हम बात करें, फ्रॉम डूम टू ब्लूम, फ्रॉम द फ्रेजाइल 5 टू द फर्स्ट 5 इकोनॉमीज, दीज आर द काइंड ऑफ हेडलाइंस वी आर मेकिंग। इफ यू लुक एट द 2013 हेडलाइंस यू विल फील स्ट्रेस्ड आउट, और आपको लगेगा मैं किस देश में हूं। लेकिन आज मात्र 9 सालों के बाद जब आप हेडलाइन देखते हो तो आप कहोगे सही देश में हूं, क्योंकि यही समय है। अब ये चार्ट है आपका, इंडेक्स देखा जाए ग्लोबल इनोवेशन पे हमने कैसे तरक्की की है, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस में कैसे तरक्की की है, रिन्यूएबल एनर्जी में जहां दुनिया के देश, बड़े बड़े देश भाग गए थे क्योटो प्रोटोकॉल से लेके इंटरनेशनल सोलर अलायंस या COP21 तक, ये बड़े बड़े शहर हैं जिसके ऊपर आपको दिखता है कि कैसे भारत की तरक्की हुई। ये 2013 की हेडलाइंस है, इकॉनमी ग्रोज एट स्लोएस्ट रेट, आज आता है फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी इन द वर्ल्ड। उस समय आता था कि 20 साल का सबसे कम विकास दर 1% है, आज आता है कि पिछले 31 महीनों का सबसे ज़्यादा विकास दर है। उस समय आता था कि बैंक के नॉन परफॉर्मिंग एसेट NPA में 50% की बढ़ोतरी होगी, यानी कि बैंक घाटे में जाने शुरू हो गए, और आज आता है कि 10-year लो ऑफ 3.9%। ये बदलाव है 9 साल में। तो जब बात आती कि यही समय सही समय है, तो जो हम दुनिया से वॉरशिप्स खरीदते थे, अब हम दुनिया की ओर नहीं देखते, INS विक्रांत हमारे देश भारत में ही बना है। फाइटर जेट यहां उतर सकते हैं, राफेल यहां पे उतर सकता है, हेलीकॉप्टर यहां पे उतर सकते हैं। एंड आई एम लीविंग यू विद दिस 9-year चार्ट विच आई हैव टेकन ओनली फ्यू एरियाज, द 9 things विच आई वॉन्टेड टू हाईलाइट, फाइनेंशियल इंक्लूजन से लेके वुमेन एम्पावरमेंट से लेके, जिनके पास छत नहीं थी, घर नहीं था, 4 करोड़ गरीबों को पक्के मकान बनाकर देने से लेकर 12 करोड़ लोगों को जॉब्स MSME सेक्टर और डिजिटल इकोनॉमी में, 31 लाख करोड़ रुपया जो दिया वो भी। और सबसे बड़ी बात तो ये है, मंगलयान भी हो गया,
चंद्रयान भी सफल हो गया, आदित्य सोलर L1 की भी शुरुआत बिल्कुल सही होगी, अगले साल जनवरी में हम उसमें भी सफल हो जाएंगे। तो ज्यादा समय ना लेता हुआ, आप सब ने इतना धैर्य रख के, पेशेंस रख के बात सुनी, आप सबका मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ। आप सब जुड़े, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार सभी जो हमारे विद्यार्थी बैठे उनके लिए जोरदार तालियां। Thank you so much, sir. All of you students are so lucky because we have witnessed a masterclass today on India's success story in the last 9 years by Swayam Shri Anurag Ji. Please, one round of applause for what a wonderful presentation this has been. Sir, if we may take one or two questions only from the audience because students have been waiting. I'm okay. Can we please have the audience questions quickly, please? Good afternoon, sir. My name is Sumit Walani and my question to you is, so we've been seeing that many sports doing academics or any other, they are doing, bringing laurels for country. So how would you motivate the ones who are really working hard but they are unable to win? See, I think Prime Minister himself, when we talk to the most of the players who represented India at the Tokyo Olympics or other games, if you remember, there are many videos which went viral. Many players shied away to meet Prime Minister and said, sir, main medal nahi jeet ke la paya. Kisne rona shuru kar diya. Then he said, the best thing is that you're representing 1.4 billion Indians. Aap Bharat ka pratinidhitv kar rahe ho. Yehi sabse badi baat hai. Aur bagair tanav ke khelo, agli baar achha karoge. Aur wahi team ne hamari, jo 73 saal mein humne kabhi nahi jeeta tha, wo Thomas Cup badminton mein jeetne ka kaam kiya. कई बार आपको सलाह देने वाला, मोटिवेट करने वाला ठीक होता है, तो वो भी तो सुविधाओं के साथ सलाह और मोटिवेशन भी अब देश के प्रधानमंत्री ही देते हैं, तो बाकियों की तो कमी। आई थिंक ही हैज लेड इट फ्रॉम द फ्रंट। मेंटल हेल्थ इज गेनिंग अवेयरनेस एवरीवेयर, इवन इन द सेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स। सो हाउ इज द गवर्नमेंट एड्रेसिंग टू द मेंटल हेल्थ नीड्स ऑफ द एंड द साइकोलॉजिकल नीड्स ऑफ द स्पोर्ट्समैन? I think it's a very, very important question because most of us shy away when we talk about the mental health. Even if you talk to the insurance companies, they will run away. But let me say here, if you look at globally, post-COVID-19 pandemic, it's a big challenge where many people looking at the counselors, taking the advantage of that. But in India, I think what system we had is, one is yoga, spirituality, which help us to overcome this. At the same time, our society is very different than the Western world. Here we live in the joint families, or we have friends and families who come for the rescue, or we can share our problems with them and try and overcome. But I personally feel this area is very, very important. Many schools and colleges have also started the counseling in these areas. But I have personally seen, with that kind of stressful job, if you are regularly doing yoga and you are doing something to do with the meditation, it really helps you. And just try and do it for 1 month or 2 months, you will see the sea change. I've seen that change while I was playing cricket, and I've seen the change now also as a minister. Government is also taking a lot of, you know, steps in that area. Our department has also started something in that area, which we're going to expand. It is at the pilot stage, but also we are talking to the education sector where they can also come forward, where the schools can also help the youth in this. Thank you so much. The arguments were stellar. The speakers were articulate. Sabne kafi joro shoro se apna point banaya. But there was one team that used the examples and cited some very, very strong evidence to win the case. And that was the team that went for the motion. Citing examples of Chandrayaan 3, India's journey to become the fifth largest global economy, the increased access to welfare, the increased access to wealth, definitely made a winning case for the team going for the motion. Can we have a huge round of applause?
सही समय है।